हाय एवरीवन, मेडिको केपी में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा छोटा सा टॉपिक है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन में हम क्या क्या देखेंगे, मेनली ये यूनिवर्सिटी एग्जाम में एक आध नंबर का क्वेश्चन आ सकता है और इंट्रेंस एग्जाम में इसका क्वेश्चन आता है। तो क्वेश्चन क्या क्या आता है, डेफिनेशन हमें पता होनी चाहिए इसके बारे में, देन इसकी बॉर्डर्स होती है वो पता होना चाहिए हमें, देन इसमें फ्लोर पता होना चाहिए और क्लिनिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है वो पता होना चाहिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम डेफिनेशन की बात करते हैं कि ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन क्या होता है। तो डायग्राम में आपको दिख रहा है कि ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन होता कहाँ है, इसकी लोकेशन ये होता है बैक ऑफ द नेक पे, स्केपुलर रीजन आपको डायग्राम में दिख रहा होगा। देन ये आपको दिख रहा होगा बैक ऑफ द नेक पे होता है ये। देन हम स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से। तो डेफिनेशन में क्या है, इट इज ए ट्रायंगुलर स्पेस, जैसे नाम से स्पेस से स्पष्ट है, और ऑन द बैक पे होता है। देन नियर द इंफीरियर एंगल ऑफ स्केपुला, इंफीरियर एंगल जो होता है स्केपुला का वहां पर होता है। देन रिलेटिवली थिन मस्कुलेचर, तो ट्रायंगुलर स्पेस है ऑन द बैक ऑफ द नेक नियर द इंफीरियर एंगल ऑफ स्केपुला, देन रिलेटिवली थिन मस्कुलेचर होता है। अब ये थिन मस्कुलेचर होता है, इसका सिग्निफिकेशन हम देखेंगे। तो यही क्लिनिकल सिग्निफिकेंस यही है कि यहाँ थिन मस्कुलेचर होता है तो हम इजीली एक तो रेस्पिरेटरी साउंड, और कुछ कंडीशन में हम इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो जो फ्लूट साउंड करते हैं, जो सोलो करते हैं फ्लूट, तो वो भी सुनाई देता है हमें। तो रेस्पिरेटरी साउंड सुनाई देता है हमको, हियर्ड मोर क्लियरली विथ स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप से सुनाई देगा, जाहिर सी बात है। देन जो स्वेलोड फूड है वो भी हमें सुनाई देगा इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन की कंडीशन कुछ केस में, क्योंकि इसका रीजन ये है कि जो कार्डियक ओरिफिस होता है जस्ट डीप इसी ट्रायंगल के होता है, कार्डियक ओरिफिस की पोजीशन जो होती है। साथ ही साथ हम जो लंग्स की साउंड सुनते हैं, रेस्पिरेटरी साउंड, वो भी हमें इसलिए सुनाई देती है क्योंकि जो एपेक्स, अब जो लंग है हमारा उसमें तीन लोब होते हैं, अपर, मिडिल और लोअर। जो लोअर लोब होता है उसके लंग के जो बेनिथ होते हैं, जो अपर एपेक्स होता है लोअर लोब का, वो इस ट्रायंगल के जस्ट बेनिथ होते हैं। अब आती है इसकी कंडीशन कि इसमें जो बॉर्डर होती है उस पर क्वेश्चन आता है। तो इसमें मेनली 3 बॉर्डर हैं, तो हम देखते हैं सबसे पहले लेटरल बॉर्डर। तो लेटरल बॉर्डर यदि हम देखेंगे तो लेटरल बॉर्डर आपको दिख रहा है कि स्केपुला लेटरल साइड है, तो उसकी लेटरल बॉर्डर स्केपुला बनाएगी। स्केपुला की वो भी कौन सी, मीडियल बॉर्डर ऑफ स्केपुला इसका बनाएगा। कौन सी, लेटरल बॉर्डर क्या बनाएगी, मीडियल बॉर्डर ऑफ स्केपुला। देन मीडियल साइड में आपको दिख रहा है कि ये जो मसल है ट्रापेजियस मसल आपको दिख रही है, तो मीडियल साइड, मीडियल बाउंड्री कौन बनाएगी, लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रापेजियस। देन इंफीरियरली आपको एक मसल दिख रही है लेटेसिमस डोर्साई, तो इंफीरियर में जो लेटेसिमस डोर्साई है तो सुपीरियर बॉर्डर ऑफ लेटेसिमस डोर्साई आपका इंफीरियर बॉर्डर। तो लेटरल साइड आपका स्केपुला है तो स्केपुला की जो मीडियल बॉर्डर है वो बनाएगी। मीडियल साइड आपका दिख रही है ट्रेपेजियस है, तो लेटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस जो है उसकी मीडियल बॉर्डर बनाएगी, और इंफीरियर में आपको लेटेसिमस डोर्साई दिख रही है, तो देन सुपीरियर बॉर्डर ऑफ लेटेसिमस डोर्साई। तो ये ट्रायंगल बनाती है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। देन फोर्थ क्वेश्चन हमारा फ्लोर पे आ जाता है। तो फ्लोर पे क्या क्या कंटेंट होते हैं, तो 2 ही कंटेंट होते हैं। तो आपको मसल दिख रही होगी जब हम फ्लैप निकालेंगे ट्रेपेजियस का, तो यहाँ पर रोम्बोइडस मेजर, माइनर और लिवेटर स्केपुली, 3 मसल है ये। तो इसमें आपको याद रखना है ओनली ये वाली लिवेटर मेजर होती है इसके फ्लोर में, और साथ ही साथ 6 और 7 रिब्स आती है विथ इंटरकोस्टल स्पेस। तो यहाँ पर यह टॉपिक समाप्त होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, और यदि एनाटॉमी में अदर टॉपिक आपको कंफ्यूजन है, उससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ओके, बाय।